आज मैं तुम्हें एक ऐसे पक्षी के बारे में बताऊंगा जो पूरी तरह से हेलीकॉप्टर की तरह काम करता है। कैसे है चलो मैं बताता हूँ। अब देखो ये है हेलीकॉप्टर जो हवा में एक जगह रुक सकता है। बस इसी तरह से यह पक्षी भी कुछ इस प्रकार से हवा में रुक सकता है। वेल इसका नाम है हिंगबर्ड। ये दुनिया का सबसे छोटा और तेज पंख फड़फड़ाने वाला पक्षी है। और अब जो मैं तुम्हें इसके बारे में बताने जा रहा हूँ यह सुनकर तुम पूरी तरह से हैरान हो जाओगे। दरअसल हिंगबर्ड अपने पंखों को 1 सेकंड में लगभग 70 बार फड़फड़ा सकता है। और चौंकाने वाली बात यह है कि हिंगबर्ड का दिल 1 मिनट में 1200 बार तक धड़क सकता है। इतना ज्यादा ऊर्जा खर्च होने की वजह से इसे बार बार फूलों का मीठा रस पीना पड़ता है, जिससे इसका ताकत बना रहता है। और यह पक्षी इतना खूबसूरत है कि तुम इसे प्रकृति का उड़ता हुआ चमत्कार भी कह सकते हो।